हमारे धरती पे जितने भी पेड़ पौधे हैं वो कुदरत की तरफ से उपयोगी देन है, क्योंकि हर पेड़ पौधे में कोई न कोई विशेषता होती है जो हमारे काम आता है। जैसे आपने नीम, तुलसी के बारे में सुना होगा, एक नहीं तो कई सारी बीमारियों में ये इस्तेमाल कर सकते हैं और ये मेडिसिनल प्लांट्स का उपयोग काफी सालों से करते आ रहे हैं, जो आज भी उतना ही महत्वपूर्ण है। आज के वक्त में काफी अलग अलग ट्रीटमेंट्स और मेडिसिन अवेलेबल है, लेकिन पुराने वक्त में आयुर्वेदिक दवाई का एक ही उपाय था सारी बीमारियों के लिए। सिर्फ फर्क इतना था कि जैसी बीमारी होती थी वैसे हर्ब्स का इस्तेमाल किया जाता था। पर क्या आज के वक्त में हर्बल प्लांट्स की इम्पोर्टेंस कम हो गई है? तो ऐसा नहीं है। आज भी जो दवाई बनती है उसमें कुछ हर्बल प्लांट्स यूज किए जाते हैं। फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के 2002 में किए गए रिसर्च से पता चला है कि 5000 मेडिसिनल प्लांट्स पूरे वर्ल्ड में इस्तेमाल होते हैं। मतलब सोचिए कि हमारे धरती पे कितने मेडिसिनल प्लांट्स हैं और उनकी डिमांड भी ज्यादा है। इसीलिए आज के वीडियो में आपको ऐसे ही कुछ हर्बल प्लांट्स के बारे में मैं बताऊंगी जिनके फायदे बहुत ही कम लोग जानते होंगे। और ये प्लांट्स खासकर लंग प्रॉब्लम्स और कफ के लिए काफी अच्छे हैं। लेकिन अब शुरू करने से पहले हमारे चैनल से लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारी चैनल लिव लॉन्ग हेल्थ को सब्सक्राइब करना ना भूलें। लिग्विस्टिकम पोटेरी। बदलते मौसम के कारण काफी लोगों को सर्दी खांसी की परेशानी होती है, जिस कारण सांस लेने में भी काफी तकलीफें आती है। ये प्लांट इस प्रॉब्लम के लिए एक पारंपरिक उपाय है, जिससे आपके लंग्स में सर्कुलेशन अच्छे से होगा और सांस लेने में तकलीफ नहीं होगी। लंग्स को स्ट्रॉन्ग करने के लिए ये बहुत ही बेस्ट प्लांट है, क्योंकि इसमें कैम्फर यानी कपूर होता है और ये हर्बल प्लांट ज्यादातर पहाड़ी इलाके में पाया जाता है। इस प्लांट का हिंदी नाम ओशा है। लिकोराइज रूट। लिकोराइज रूट, जिसे हिंदी में मुलेठी कहा जाता है, ये हर्बल प्लांट रेस्पिरेटरी सिस्टम की बीमारियों को ठीक करने में काफी लोकप्रिय है। इस प्लांट के रूट्स खाने से फ्री रेडिकल सेल्स ब्लॉक हो जाएंगे और गले के दर्द से राहत मिलेगी। इसके सिवा इस रूट्स में एंटीवायरल और एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज भी होती है, जो लंग कैंसर से प्रिवेंट करता है। यूकेलिप्टस। इस प्लांट का नाम आपने सुना होगा और इसे हिंदी में नीलगिरी कहते हैं। नीलगिरी प्लांट का अपना अलग अच्छा और स्ट्रॉन्ग स्मेल होता है, इसीलिए इसका इस्तेमाल रेस्पिरेटरी सिस्टम की क्लीनिंग के लिए करते हैं। इस प्लांट में सिनॉल नाम का इंग्रेडिएंट होता है, जिसके स्मेल के कारण साइनस इरिटेशन और नाक जैम होने की तकलीफ से राहत मिलती है। कैनाबीज। कैनाबीज, जिसे मैरिजुआना भी कहते हैं, इस प्लांट की अपनी अलग विशेषता है। जो लोग स्मोकिंग करते हैं उनके लंग्स के लिए ये बहुत ही यूजफुल प्लांट है। स्मोकिंग के कारण ओरल कैविटी में जो इरिटेशन होती है, कैनाबीज एसेंशियल ऑयल को इनहेल करने से इस इरिटेशन से राहत मिलती है। इसके सिवा कैनाबीज एंटी कैंसर के लिए भी बहुत इफेक्टिव माना जाता है। तो ये थे कुछ प्लांट्स जिनके अपनी कुछ विशेषताएं हैं। खासकर ये प्लांट्स में मेडिसिनल बेनिफिट्स है, जो लंग्स और रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स के लिए काफी फायदे कारक है। इन हर्बल प्लांट का इस्तेमाल करके लंग्स की हेल्थ अच्छी रखने में काफी मदद मिलेगी। और आपके पास इससे जुड़ी और भी कुछ जानकारी है तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। और अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आया होगा तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। और अगले वीडियो तक के लिए अलविदा दोस्तों, धन्यवाद।